गुड आफ्टरनून मैम. गुड आफ्टरनून मैम. सो हैव योर वेकेशन स्टार्टेड और नो मैम? नो नो मैम. ओके, व्हेन विल दैट बिगिन मैम? गुड मॉर्निंग मैम. वेरी गुड आफ्टरनून. वेरी गुड आफ्टरनून मालिक. गुड आफ्टरनून मैम. मैम मैम मैंने थोड़ी सी बुक लिख ली. हाँ वाओ, वुड यू लाइक टू शेयर? यस मैम. मैम मैम सारे इंटरफेस बना लिया, थ्री फेस बना लिया और हु एम आई फोर चार्ट लिख लिया. ओके, सो यू आर एंजॉयिंग इट, बिकमिंग अ राइटर? हाँ मिनी राइटर. यस मैम. मैम वन मिनट मैम, मैं अभी शेयर करता हूँ. हाँ जी मैम. मेरे को मैम एक बार दोबारा बता दीजिए मैम, मैं लास्ट क्लास ज्वाइन नहीं कर पाई थी, तुम क्या करना है? The book writing was to be discussed. I'll just share the guidelines. Wait, I'll open it. Okay, ma'am. Good afternoon, ma'am. Very good afternoon. Okay, ma'am. Ma'am, can I show? Give me a minute. I'll just open the checklist once again for people who need to see it, na? Okay, ma'am. Yeah. Now I'm ready. So you can share, Anand. Yes, Anand. Okay, ma'am. Ma'am, ma'am, this is my interface. Okay. My happy life. Ma'am, these are the chapters. Give me a minute, Anand. I'll put you in spotlight. It'll be easy for us to see you there. Where is Anand? Yeah, he's here. Okay. Yeah, now, okay, my happy life, and it's written by Anand Singhal, okay, with a cute little smiley picture. Okay, so these are your chapters. Okay, great. Ma'am, this is preface. Okay. Ma'am, iski maine thodi cheating ki thi, ma'am, Mrs. Chi ki book se. Okay, that's okay. At least you tried to learn something. That was important. Ma'am, this is the first chapter. Okay. Wow, with all beautiful creative pictures alongside. Okay. Yes, ma'am. Ma'am, at least that's good you've started. Ma'am, so yes, ma'am. Yahi tak hai, ma'am. Okay. So would you like to share something? Kuch experience aap share karna chahte ho? Yes, ma'am. Ma'am, maine isko na abhi to ma'am main soch raha tha ki ek din one day karke bana lunga. Maine fourth day mein ye मैम और मैम चैप्टर्स के नेम और मैम ये प्रीफेस बना लिया था मैम. मैंने फिर सेकंड डे अपना सारा वर्क कंप्लीट करके चैप्टर वन लिखा और मैम उसके बाद से मैं भूल गया कि मैम मुझे ये भी लिखना है. आज याद आया. ओके, नो वरीज, यू कैन बिगिन. ओके मैम. मैम मैं अगली बार मैं 7 चैप्टर्स बचे मैं वो कंप्लीट कर लूंगा. श्योर, नो वरीज, दैट्स नाइस. या ओके, एनीवन एल्स वुड लाइक टू शेयर और टॉक अबाउट द बुक? Ayushman, you may unmute. Yes, ma'am. I also make my book. You also give me a second, then I'll put you in spotlight so that you all can see. Wow. Okay. My book of happiness. Okay. You've completed it, Ayushman? Chapters likhe, baki ma'am content preface likhe hai. Acha, chapters abhi likhne hai. Theek hai. To in process hai aapka book. Okay, all right. So preface is written, content is written. Okay, so anything you want to share while you're writing? Yes, ma'am. I make this in my 1 hour. Ah, okay. Ma'am, yes. And ma'am, I do taping and yellow sheet, and ma'am content on black pen. Okay. And then preface with red pen. Okay. Ma'am, yes. So are you enjoying the work? Ma'am, yes. Great. Ma'am, it is so fun to write this book. Nice, thank you. Even it would be great, you know, if we all can write one for ourselves. Because we will know how much we will know about ourselves. मैम इस एक्टिविटी में क्या करना? मैम मैंने पिछली क्लास ज्वाइन नहीं करी थी.
आई जस्ट शेयर एंड देन आई बिगिन विद टुडेज टॉपिक, क्योंकि एंड में थोड़ा नेटवर्क इश्यू आया था तो आई कुड नॉट एक्सप्लेन दैट, आई वाज लेफ्ट विद द शेयरिंग आई नो, सो आई एम जस्ट शेयरिंग दिस फर्स्ट, ओके देन वील बिगिन विद टुडेज टॉपिक, ओके. सो इस एक्टिविटी में आपने आप इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं इफ यू वॉन्ट, दिस इज वॉट यू हैव टू डू. You again whenever the screen sharing, yeah, it is it visible now, because now I can get the message. Yes, ma'am. Right, so aap iska screenshot le lijiyega, okay ma'am? Yeah, so you can take ma'am, maine pichli baar le liya tha. Yeah, for the people who did not take it na, because last time thoda issue aaya tha network ka kafi. Yes ma'am. I couldn't join in back in the last 2 minutes to share this, okay. तो व्हाट यू हैव टू डू इज आप अपनी जो बुक बनाओगे उसमें सबसे पहले आप एक कवर पेज बनाओगे. कोई भी बुक होती है उसका कवर पेज होता है ना, टाइटल पेज होता है, जैसे आपकी ड्यू ड्रॉप्स की भी बुक है तो उसपे टाइटल ड्यू ड्रॉप्स लिखा है और आप उसपे कोई पिक्चर्स वगैरह भी बना सकते हो, सो दैट्स योर कवर पेज. उसके बाद आप अपनी बुक को नेम दोगे, सो टाइटल इज नेम ऑफ द बुक एंड यू कैन राइट द नेम ऑफ योर सेल्फ एज ऑथर देयर. देन यू विल हैव द कंटेंट पेज, जो आपके बुक में इंडेक्स पेज होता है ना, जिसको आप देखते हो कौन सा चैप्टर नंबर कौन से पेज पे, दैट्स योर कंटेंट पेज. फिर उसके बाद आप वो बनाओगे. उसके बाद कंटेंट में आप क्या क्या डालोगे, सबसे पहले आप प्रीफेस लिखोगे. तो प्रीफेस में आप क्या लिखोगे कि ये बुक किस चीज के बारे में है और ये आपके लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, ओके. तो आप ये 2 questions आंसर करोगे, पर आप questions नहीं लिखोगे वहां पे, आप हर question as a paragraph आंसर करोगे. आपको question नहीं लिखना, सिर्फ आंसर लिखना है. सो questions और statements here are just to guide you कि आपने उसमें content क्या क्या लिखना है, ओके. देन प्रीफेस में आप ये 2 questions आंसर करेंगे. उसके बाद नेक्स्ट इज चैप्टर नंबर 1. तो चैप्टर 1 में आप अपना एक ब्रीफ इंट्रो लिखेंगे, यू गिव अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट योर सेल्फ, वट एवर यू फील लाइक राइटिंग अबाउट योर सेल्फ. देन चैप्टर नंबर 2 इज अबाउट हैप्पीनेस का क्या मतलब है आपके लिए और आप कैसे हैप्पी रहते हो. तो यहाँ आप ये 2 questions यानी 2 paragraphs के फॉर्म में आंसर करेंगे. देन चैप्टर नंबर 3 इज कंटेंटमेंट, जिसका हेडिंग कंटेंटमेंट है. अब कंटेंटमेंट में फर्स्ट पैराग्राफ आपका होगा वॉट इज द मीनिंग ऑफ कंटेंटमेंट अकॉर्डिंग टू यू, आपके अकॉर्डिंग कंटेंटमेंट वर्ड का मीनिंग क्या है. फिर सेकेंड पैराग्राफ होगा कि आप कब कंटेंटेड फील करते हो. एंड थर्ड विल बी कि जब आप कंटेंटेड होते हो तो ये आपको कैसे हैप्पी करता है, हाउ इट मेक्स यू हैप्पी, ओके. सिमिलरली नेक्स्ट चैप्टर ग्रेटिट्यूड, सो यू विल राइट द मीनिंग ऑफ इट, व्हेन डू यू एक्सपीरियंस ग्रेटिट्यूड एंड हाउ इट मेक्स यू हैप्पी. देन चैप्टर 5 बी योर सेल्फ, सो वॉट इज द मीनिंग ऑफ इट, बी योर सेल्फ का क्या मीनिंग है और ये कैसे आपको हैप्पी करता है. चैप्टर 6 सेल्फ अवेयरनेस, सो सेल्फ अवेयरनेस इज लाइक मीनिंग ऑफ इट एंड What are your strengths? What are your weaknesses? आप वो लिखोगे उसमें और अपना you can make the emotion wheel there and then you can also write कि वो कैसे आपको happy रखता है. Chapter number 7 believe in yourself, so you're writing the meaning of it. Then आप अपने पे कब विश्वास करते हो और ये कैसे आपको happy रखता है. और last chapter is just like कोई quote लिख सकते हो, कोई small ending paragraph लिख सकते हो, या ये book लिखते time आपको कोई बात अपने बारे में रियलाइज हो जो पहले आपने कभी नहीं की थी और वो एक्सपीरियंस लिख सकते हो अपना कि ये बुक लिखने के बाद आपका क्या एक्सपीरियंस है. सो एनीथिंग यू कैन राइट एज एन एंड टू इट. और आप इसको किसी इसको कलरफुल कैसे भी बना सकते हो, यू कैन मेक पिक्चर्स, यू कैन हैव स्केचेस, यू कैन यूज डिफरेंट कलर्स, दैट्स कम्प्लीटली अप टू यू बिकॉज इट्स अ बुक ऑन योर सेल्फ. मैं उसे कहीं भेजना है, वील जस्ट शेयर इट हियर एंड देन यू कैन कीप इट विद योर सेल्फ. The reason for making this book is that when you are in a low state, कभी आप परेशान हो रहे हो, उदास हो रहे हो, and you can't figure it out, then in that situation, you can always go back to this book because this book is going to guide you. फिर आप जब इसे read करोगे तो आपको पता चल जाएगा ना कि अगर आप disturbed हो तो क्यों हो, क्या चीज़ है जो आपको affect कर रही है. तब की next class होगी, मैं आपको तब दिखा दूँगी. Sure. Okay. So I just stopped the screen share here. So this was the book about. So just write it for yourself. Know yourself better. To understand yourself better. Because maybe that's what we all lack. हम अपने आप को ही नहीं जान पाते ना. Okay, I've shared the link once again, just in case if you want to check it out. ठीक है? अगर आपने screenshot नहीं लिया तो I've shared the link here. Okay, now for today's session. I want 2 people to volunteer. मैं तो आपने लिंक भेजा मैम, इससे सेंड करनी है एक्टिविटी.
नहीं बेटा, ये लिंक जो मैंने डॉक्यूमेंट खोला था ये उसके लिए है, तो अगर आप इस लिंक को क्लिक करोगे देन यू विल बी एबल टू एक्सेस दैट डॉक्यूमेंट। अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया तो आप ये लिंक को क्लिक करके अपने पास रख सकते हैं डॉक्यूमेंट को, इट विल ओपन। ओके, नाउ अनदर, नाउ आई हैव म्यूटेड यू ऑल। ओके, सो फॉर टुडेज एक्टिविटी व्हाट वी विल बी डूइंग इज आई नीड टू पीपल टू वॉलंटियर, ठीक है, एंड व्हाट दीस टू पीपल विल डू, दीस टू पीपल विल हैव अ कॉन्वर्सेशन विद ईच अदर, सो इट्स लाइक टू पीपल टॉकिंग, जैसे हम दो लोग बात करते हैं ना, ऐसे ही वो दोनों बात करेंगे हम सबके सामने। सो द सिचुएशन इज यू कैन चूज ईदर ऑफ द टू, वन सिचुएशन वन कैन बी कि वन पर्सन कैन बी वेटर, अनदर कैन बी कस्टमर, और कस्टमर वेटर को फूड का कंप्लेन कर रहा है, या फिर सेकेंड सिचुएशन है कि टू नेबर्स हैं, दे आर सिटिंग टूगेदर एंड टॉकिंग एंड एंजॉइंग एंड सिपिंग कॉफी वाइल टॉकिंग। तो आप कोई भी सिचुएशन चूज कर सकते हो, बट आई नीड टू पीपल टू वॉलंटियर who will carry on this conversation. So who would like to talk? Two people. Okay, Samaksh and Samriddhi. Samaksh and Smriti. Okay. I am not good at this, but I'll try to put both of you in the breakout room ki aap wahan discuss kar sako. To Samaksh and Smriti, aap dono ko breakout room mein jaake discuss karna hoga, theek hai? So I'll just try. Because last time the other person had a network issue, तो वो breakout room में जा नहीं पाए थे। So Samaksh and Samriddhi, assign manually, create one. Okay, so one was Samaksh and another is Samriddhi. Samaksh and Samriddhi. Samaksh and Samriddhi, did you get any message? Just a second. Samaksh is there. Where is Samriddhi? Samriddhi did not come. What did I do? Samiksha? I was supposed to do Samriddhi. Mamban. I don't see Samriddhi. That is what I'm paying attention to. Yeah, Samriddhi is there. Okay. Samriddhi, aap baat karo, and then I'll just try and come back again. Yeah, for you quickly discuss, then we'll go back. Aapne kya discuss karna hai? Kis cheez mein situation aap discuss karna chahoge? You want to discuss about two neighbors who are sitting enjoying coffee and talking? Yeah, for a waiter or customer jo food ka complain kar rahe hain. On mummy, you tell mum neighbors talking. ठीक है, तो neighbors वाला you can choose. So quickly decide आप किस topic पे दोनों मिलकर बात करना चाहोगे. Would you like to talk about anything? It's your choice. The climate is very cold. Okay, you want to talk about the climate and then? Mum. Samriddhi, आप भी बोल सकते हो बेटा, if you want to talk about something different. मतलब climate से let's say we talk about, फिर उसके बाद conversation where you want to take to New Year Eve, because अब New Year आ रहा है ना, तो आपको उसके बारे में कुछ discuss करना है, या फिर you just want to और क्या डाल सकते हैं, या फिर New Year plans के बारे में कुछ discuss करना है, resolutions लेते हैं ना हम सब, कुछ ऐसा discuss करना है, quickly बताओ. And Samaksh, ma'am, night curfew bhi lag gaya ma'am covid ke wajah se. Right. Ma'am. Right. So you can talk ma'am about. Ma'am and the safety of Omicron.
Fine. You can talk about safety and weather change. ठीक है. So this is what we'll be talking about, right? Yes. Let me know your name, Samaksh, because आपका ये KG दिखा रहा है. What's your name actually? I am Saksham Sharma. You're Saksham. Ma'am, please don't rename me, ma'am, because I'm joining from my brother's side. It's okay. Because अगर rename होगा भी तो उनका account name same रहेगा बेटा. You can always change. Okay. Yeah. Okay. So we end the breakout room. Okay, ma'am. So we all are here, and the two people have joined back. Samaksh and Samriddhi, are you there? The rooms are ended. Why they are not here? Okay. Okay, so we don't have a breakout room now. Samriddhi is here, and where is some? Saksham is also there. Okay, so people, what we will be doing, ठीक है, अब इन दोनों को clarity है, इन दोनों ने क्या बात करना है, अब हम क्या करेंगे, क्योंकि हम audience हैं, तो हम इनकी conversation को observe कर रहे हैं, इनके बात करने के तरीके को observe कर रहे हैं, basically, कि ये कैसे बात कर रहे हैं, और इनका body language कैसे बात करते रहे हैं, ठीक है, So this is what we will be keeping in mind. We will be observing their way of talking, speaking, and their body language. I mean the body posture and how they are sitting and how they are communicating. So hum ye observe kar rahe hain. Is it clear to all of us? Okay, so I'll just change the view. So Saksham, you will have to focus your camera thoda sa properly beta, so that we can see you clearly while you are talking. Okay, Samriddhi is here in spotlight. And second is Saksham. Okay. Okay, so we have two people now. So unmute and unmute. Yes, ma'am. Right. So Saksham, okay. Samriddhi, you can begin, and we all are observers at present. Okay. Start okay. Hi, Samriddhi. How are you? Hi, Saksham. I am fine. How are you? I also find, wow, the climate is very cold. Yes. I think last night the temperature was about 4 or 5 degree. Yes, now the temperature is very cold and 11 degrees Celsius. Yes. And you know, the night curfew is started in many states. Yes, I have seen the news also that Delhi has also the night curfew. Yes, and the Omicron has 100 cases. Yes, we have to. Have you planned the trip on New Year? Yes, I have planned on New Year. I will go to the mall and many places. Oh, but I and my family is celebrating the New Year in our house because there is so many cases in Delhi of COVID. Yes, I don't know. Sorry, I forgot about the Omicron and cases. It's okay. I am celebrating this New Year with my family at home. I think this is the safe way. Yes, I decorate my room and house also by lights.
Okay. In the end, you can say see you or and we will talk again types if you want to end. Okay, see you. I have to take my online classes. Okay, bye, Samriddhi. See you. See you later. Okay. I'm done. Right, you may mute now. Okay. So, people, let's first remove the spotlight. Right. Now, the first, what we saw was that they both were talking. So when I say talking, I also use the word as they were communicating with each other. Of communication, we all know ki hum apne ideas exchange karte hain. You share your ideas, the other person share his or her ideas. So that's communication. To wo ho raha tha. Now in this communication, aapko kiski talk karne ka tarika, kiske baat karne ka tarika, kiske communicate karne ka tarika bahut engaging laga tha. Engaging laga, acha laga, aur kyun laga? Now you have to think kyun also. Why did you like it? Did you like Saksham's way of talking, or did you like Samriddhi's way of talking? And what was it that you liked about it? Okay, so please raise your hand to answer. Yes, Anant. Ma'am, I think Saksham is better, ma'am, because Saksham is speaking politely and smoothly. So what do I mean by the word smoothly? Talking smoothly ka kya matlab hoga? Ma'am, matlab unki har baat samajh mein aa rahi thi, ma'am, lekin... Okay. But you felt Samriddhi bahut smooth, matlab in the sense wo thoda atak kar baat kar rahi thi. Is this what you want? Ma'am, unki thodi voice cut rahi thi. Okay. So see, barring the network issue, ओके अगर मैं नेटवर्क इश्यू को 2 मिनट्स के लिए हटा दूं उसके बाद आप सोचो क्योंकि देखो नेटवर्क इश्यू ऑनलाइन मैम इक्वल होगी मैम दोनों अच्छा बोल रहे हैं ओके मैम मेरे लिए तो दोनों की इक्वल ही है मैम ऑलराइट राइट सो नाउ इफ आई आस्क यू अबाउट दिस कन्वर्सेशन एनीवन एल्स वुड लाइक टू नो आंसर आर्यन प्लीज अनम्यूट Yes, ma'am. आपको किसका बात करने का तरीका बेटा अच्छा लगा क्यों मैं हमें शिक्षण का अच्छा लगा ओके रीजन मैम क्योंकि शिक्षण का कोई नेटवर्क इशू नहीं था और अच्छे से बोल रहे थे ओके उनका कोई नेटवर्क इशू नहीं था और वो अच्छे से बोल रहे थे ओके सो कैन आई से कि अगर नेटवर्क इशू नहीं होता ठीक है और लेट्स कंसिडर कि जब हम बात कर रहे होते हैं तो हम उसकी बात को सुनना ज्यादा अच्छा लगता है ना जो बहुत फ्लुएंटली आ रहा है ना कि उसकी जो अटक अटक के आ रही हो राइट तो फ्लुएंटली हम कब बोलते हैं जब हमें पता होता है हमने क्या बोलना राइट सो व्हेन आई एम क्लियर विद व्हाट आई वांट टू स्पीक देन दे विल बी ऑटोमेटिकली फ्लुएंसी इन माई लैंग्वेज मेरे बात करने के तरीके में फ्लुएंसी होगी अब मैं नेक्स्ट देखूं दोनों चीजें जो मुझे दोनों की कॉन्वर्सेशन में मिसिंग लगी क्या दोनों एक दूसरे को देख रहे थे क्या आपको स्क्रीन पे देख के ऐसे लग रहा था कि वो स्क्रीन की तरफ फोकस्ड है सक्षम वाज लुकिंग डाउन मोस्ट ऑफ द टाइम्स तो अगर मैं ऐसे बात करूं मैं आप लोगों को नहीं देखूं अभी मैं देख रही हूँ आपको रियलाइज हो रहा है ना कि मैं आप ही को देख रही हूँ राइट ऐसा फील आ रहा है ना बट अगर मैं नहीं देखूंगी आपकी तरफ और मैं ऐसे बैठ जाऊं और मैं ऐसे बोलूं क्या आपको एंगेजिंग लगेगी मेरी कॉन्वर्सेशन नहीं लगेगी तो हमारा आई कॉन्टैक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी से बात करते टाइम राइट तो जब हम कम्युनिकेट करते हैं कम्युनिकेट के दो एस्पेक्ट्स हैं फर्स्ट एस्पेक्ट इज यू आर स्पीकिंग तो समृद्धि वॉज ऑल्सो स्पीकिंग एंड सक्षम वॉज ऑल्सो स्पीकिंग बट वॉट वर दे स्पीकिंग जो समृद्धि पूछ रही थी सक्षम उसको आंसर कर रहा था और जो सक्षम बात कर रहा था समृद्धि उसको बात उस बात का आंसर दे रही थी ऐसा तो नहीं था ना कि एक कुछ और बोल रहा है दूसरा कुछ और बोल रहा है आंसर ऐसा तो नहीं था ना तो जब हम किसी से बात करते हैं तो हम ये भी तो देखते हैं कि कॉन्टेक्स्ट क्या है
अब लेट से समृद्धि बोल रही है कि आज देखा टेम्परेचर एकदम डिप हो गया 4 डिग्रीज, अब ठंड हो रही है। तो सक्षम ने कहा हाँ अब ठंड ना बढ़ेगी। उसने ये तो नहीं कहा ना अरे गर्मी में कभी 4 डिग्रीज नहीं जाता। ये कितना आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कॉन्वर्सेशन होता। उसने ऐसा तो नहीं कहा था ना, उसने यही कहा था ना कि हाँ धीरे धीरे टेम्परेचर गिर रहा है ना तो ठंड बढ़ेगी अब। उसने ये रिप्लाई दिया। तो ये सब क्या है, ये सब होता है कम्युनिकेट करने का तरीका। एंड देर इज अ वर्ड यूज्ड फॉर इट, दैट्स इफेक्टिव कम्युनिकेशन। इफेक्टिव कम्युनिकेशन होती है कि जब बोलने वाला बोल रहा है तो सुनने वाला उसकी सारी बात सुने, और जब आप बोल रहे हो तो सामने वाला सुने, और जब आप सुन रहे हो तो आप सामने वाले की सारी बात सुने। तो कम्युनिकेशन का मतलब सिर्फ बोलना नहीं होता, सुनना भी होता है। अगर समृद्धि सक्षम की बात नहीं सुनती तो वो कुछ और आंसर देती, अगर सक्षम समृद्धि की बात नहीं सुनता तो वो कुछ और आंसर देता। तो कम्युनिकेशन इफेक्टिव नहीं होता। तो इफेक्टिव कम्युनिकेटर वही होता है जो अपनी बात को ऐसे बोले कि हर कोई सुनना चाहे, और सबकी बात ऐसे सुने कि उसको सब समझ आए कि सामने वाला क्या बोलना चाह रहा है। ठीक है, और हम सब इफेक्टिव कम्युनिकेटर्स बन सकते हैं बिकॉज इट्स अ स्किल। व्हाई इट्स अ स्किल? अब जैसे राइटिंग, अगर मेरी हैंड राइटिंग अच्छी नहीं है तो मैं क्या करूंगी, मैं प्रैक्टिस करूंगी ना, मैं कर्सिव राइटिंग की बुक्स लूंगी, डॉट्स में मैं ट्राई करूंगी, मैं प्रैक्टिस करूंगी तो मेरी राइटिंग इंप्रूव होती जाएगी। मैं रोज देखूंगी मेरी राइटिंग इंप्रूव हो जाएगी। ऐसे ही राइटिंग की स्पीड, अगर मुझे अपना स्पीड बढ़ाना है तो मैं धीरे धीरे जल्दी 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 लिखने की आदत डालूंगी। राइट, सिमिलरली वी कैन ऑल बिकम कम्युनिकेटर्स एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू बी अ कम्युनिकेटर सो दैट वी कैन एक्सप्रेस आवर सेल्फ। अब जब इफेक्टिव कम्युनिकेटर हम होते हैं, दोनों में एक चीज बहुत अच्छी थी अगर आपने ऑब्जर्व की, कि दोनों बहुत पोलाइटली बात कर रहे थे, रूडनेस के साथ नहीं कर रहे थे। तो जब आप आराम से बात करते हो तो हर कोई आपको सुनना चाहता है। यू हैव टू बी हम्बल। किसी में आपको एरोगेंट दिख रहा था, हाँ क्या बोल रही है कुछ पता तो है नहीं, दोनों में से किसी ने ऐसे कुछ बोला, कुछ ऐसा शो किया नहीं, तो आपको हम्बल रहना होता है, दैट यू आर डाउन टू अर्थ, आपने ईगो नहीं है। एंड देन आप बात को ध्यान से सुन रहे हो, दैट्स एक्टिव लिसनिंग। तभी तो आप किसी को आंसर करोगे, सोच कर आंसर देना, सोच समझ के बोलना, ये नहीं कि कोई भी बात करने बैठ जाओ विच इज लाइक आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। तो आपको थॉटफुल भी होना पड़ता है, और आपका लैंग्वेज, योर लैंग्वेज शुड बी सच, फर्स्टली इट शुड बी इजिली अंडरस्टूड बाय द पर्सन एंड इट शुड बी नॉट डिफिकल्ट एज वेल एंड द वर्ड्स शुड नॉट हर्ट समबडी। तो अगर आप बात किसी से ऐसे कर रहे हो कि किसी को नीचा दिखाओगे अगर, तो उसे अच्छा नहीं लगेगा ना, वो सुनना नहीं पसंद करेगा। तो जब हम बात करते हैं, जब हम स्पीकिंग पर आते हैं, आज हम स्पीकिंग पे फोकस कर रहे हैं, लिसनिंग हम नेक्स्ट क्लास में फोकस करेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया ना इसके दो पार्ट्स होते हैं। अब स्पीकिंग पर आओ, स्पीकिंग में आई कॉन्टैक्ट क्या बोलने के उसमें था? विल इट कम इन वर्ड्स? गिव मी थम्स अप फॉर यस एंड थम्स डाउन फॉर नो। No, your eye contact is not your word. जो मैं बोल रही हूँ वो words है, वो language है। तो यानी कि communication में language का role होता है, आपके words का, और दूसरा आपके body language। तो words होता है verbal communication, your body language is non-verbal communication। तो अब हम पहले verbal communication देखते हैं, ठीक है? अब अगर मुझे अपनी language को अच्छा करना है तो मुझे क्या करना चाहिए अपनी लैंग्वेज को अच्छा करने के लिए कि मैं अच्छी स्पीकर बन सकूं? कैसी लैंग्वेज होनी चाहिए मेरी, सोचो। ओके आयुष्मान, गो अहेड। मैम वी स्पीक इंग्लिश विद आवर फैमिलीज मेंबर्स, फ्रेंड्स एक्सेट्रा। ओके, सो कैन आई पुट हियर आयुष्मान हियर यूजिंग प्रॉपर लैंग्वेज? क्योंकि लेट्स से अगर किसी को इंग्लिश नहीं आती, हिंदी आती है, तो हम हिंदी में भी बात कर सकते हैं, है ना? तो जब हम लैंग्वेज चूज करें वो लिसनर को समझ आनी चाहिए। कैन आई पुट इट दैट वेज? यस। ओके, सो अ लैंग्वेज विच अ पर्सन नोज, डेफिनेटली यस। अब अगर कोई साउथ इंडियन है जो तमिल में बात करता है, आप उसको हिंदी बोलने बैठ जाओ, उसको क्या समझ आएगा? बट उसको इंग्लिश समझ आ जाएगा। सो यू टू कैन कम्युनिकेट इन इंग्लिश वेरी वेल, राइट? So definitely it's about the language that you choose. और क्या होना चाहिए, सोचो। एक तो लैंग्वेज हो गया, और क्या होना चाहिए अनंत?
मैम लैंग्वेज होना चाहिए और मैम पोलाइटली बोलना चाहिए, मैम फ्रीक्वेंटली बोलना चाहिए, मैम जो हमें अब जिस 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 बात पे के लिए बात हो रही है मैम उसको मैम पलटना नहीं चाहिए कि मैम कोई बात किसी बारे में कर रहा है और हम किसी बारे में उसको बता रहे हैं। सो ही हैज सेड थ्री पॉइंट्स। फर्स्ट ही सेड कि लैंग्वेज जो है आप जब आप यूज बात कर रहे हो तो पोलाइट होना चाहिए। ऑफ कोर्स इसका मतलब हमारे वर्ड्स ऐसे होने चाहिए जो किसी को हर्ट ना करें, राइट। देन सेकंड थिंग व्हाट आई कुड अंडरस्टैंड, उनके मुंह से फ्रीक्वेंसी निकल गया पर इट शुड बी फ्लुएंट एक्चुअली, कि आप अटक अटक के नहीं बोलो। अगर आपको कुछ बोलना है आपको वर्ड नहीं समझ आ रहे, आप पॉज लेते हो सोचने के लिए कि क्या वर्ड होना चाहिए, उसमें कुछ गलत नहीं है, ठीक है, आप पॉज ले सकते हो। बट इट इज इक्वली इम्पॉर्टेंट कि आपको जो बोलना है यू थिंक अबाउट इट एंड देन यू स्पीक। सो यू हैव टू थिंक बिफोर यू स्पीक। तो जब आप सोच कर बोलोगे ना तो आप कभी अटक के नहीं बोलोगे, इनफैक्ट आप थोड़ा कॉन्फिडेंट हो जाओगे अपने आप में कि ओके दिस इज व्हाट आई वांट टू स्पीक। एंड थर्ड पॉइंट व्हाट ही सेड वाज आल्सो इम्पॉर्टेंट कि जो आप कम्युनिकेशन किसी के साथ कर रहे हो वो कॉन्टेक्स्ट रिलेटेड हो। लेट्स से कि मैं वेदर की बात कर रही हूँ अगर, तो मैं वेदर पे ही स्टिक टू करूं फिर मैं सीधा शूज पर नहीं आ जाऊं, ओके, कि मुझसे बात कोई कुछ कर रहा है और मैं आंसर कुछ और दे रही हूँ। सो इट हैज टू बी कॉन्टेक्स्ट रिलेटेड। एंड ऑल्सो या सक्षम वी शुडंट बी नर्वस व्हाइल स्पीकिंग, वेरी ट्रू। तो नर्वसनेस पे हम अभी 2 मिनट्स के बाद आएंगे, ओके। यस अमृत, यू वॉन्ट टू एड समथिंग? मैम हमें ना बोलने से पहले सोचना चाहिए कि हम क्या बोल रहे हैं, मैम किसी को बुरा भी लग सकता है। राइट, वी शुड बी थॉटफुल, वेरी ट्रू। तो हमारे चॉइस ऑफ वर्ड्स ऐसे होने चाहिए जो किसी को हर्ट ना करें कभी। सो डेफिनेटली यस, देन यू कैन बी अ गुड स्पीकर। एंड यू नो व्हाट, व्हाट इज आल्सो इम्पोर्टेंट, अगर सोचो मैं बहुत डिफिकल्ट लैंग्वेज यूज करूँ, डिफिकल्ट डिफिकल्ट वर्ड यूज करूँ जिसके आपको मतलब ही नहीं पता, क्या आपको मेरी बात सुनने में इंटरेस्ट आएगा? क्योंकि आपको समझ ही नहीं आएगी। तो इसलिए जो हम वर्ड्स भी यूज कर रहे हैं ना वो इतने डिफिकल्ट नहीं होने चाहिए कि सामने वाले को समझ नहीं आ रहे, ओके? तो आपको ये भी ध्यान देना है, आपके सेंटेंसेस भी छोटे होने चाहिए, वो इतनी बड़े बड़े सेंटेंस नहीं होने चाहिए कि कोई सुन के ही बोर हो जाए, कहे ओके बस अभी मेरे को और नहीं सुनना, राइट। सो छोटे सेंटेंसेस में बात करने की आदत डालनी, देन यू आर अ बेटर कम्युनिकेटर अगेन, ऑलराइट। सो वर्बल यानी हमारे लैंग्वेज में हम इन सब चीजों का ध्यान देते हैं। I'll just quickly do a recap जो आप सबने शेयर किया कि सबसे पहले हमारे वर्ड्स, सबसे पहले लैंग्वेज अप्रोप्रिएट होना चाहिए कि सामने वाले को लैंग्वेज समझ आए। सेकेंड, हमारे वर्ड्स ऐसे होने चाहिए जो किसी को हर्ट नहीं करें और डिफिकल्ट भी ना हो समझने में, तो दोनों चीजों का ध्यान रखना है आपने। बात कॉन्टेक्स्ट रिलेटेड होना चाहिए, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं कि कोई कुछ कह रहा है और हम कुछ और कह रहे हैं, ऑलराइट। उसके अलावा बड़े सेंटेंसेस नहीं, छोटे सेंटेंसेस ट्राई कीजिए स्पीकिंग आउट। स्पीक विथ क्लैरिटी, अटक अटक के बोलने से अच्छा है सोच के बोलो कि क्या बोलना चाहते हो, ओके? ध्यान से सुनोगे तभी आप बोल पाओगे। सो अच्छा लिसनर भी आपको बनना है, सो यू हैव टू लिसन आल्सो अलोंग साइड, ओके? तो ये सारा हमारा आता है वर्बल कॉम्पोनेंट। और एक और इम्पोर्टेंट चीज, अब लेट्स से मुझे फुटबॉल खेलने में इंटरेस्ट है और वेदांश मुझसे ना बात कर रहा है लेट्स से कार्टून्स की, तो क्या मेरे को इंटरेस्ट आएगा? नहीं आएगा। तो यानी आप वो बात बोलो जो सामने वाले को इंटरेस्ट करे। तो अगर आप किसी से पूछते हो कि आपको क्या करने का शौक है, व्हाट इज योर फेवरेट लाइक प्ले टाइम और पास टाइम, इफ यू आर आस्किंग, देन वो कॉन्वर्सेशन आप उसके अराउंड करो। क्योंकि जब आप किसी से बात करते हो जो चीज उन्हें इंटरेस्ट करे वो ज्यादा उस बात को सुने, ओके? तो जैसे अभी हम सबको कोविड के बारे में है कि क्या आ रहा है, व्हाट इज हैपनिंग न्यू, अब क्या आ जाएगा, वी ऑल आर हैविंग सम फियर समथिंग इन द अदर कि दोबारा लॉकडाउन लग गया तो क्या आगे क्या होगा, थोड़ा सा डर सब में है ना। तो अगर कोविड का हम नाम भी सुनते हैं तो सब एकदम ध्यान से सुनने लग जाते हैं ना, व्हाट इज हैपनिंग अराउंड, यस और नो। तो इससे क्या पता चलता है कि जो लिसनर है वो सुनना पसंद करेगा जो उसे सुनने में इंटरेस्ट है। तो कोशिश ये करिए कि सिर्फ अपनी जो चीजें आपको पसंद है उसी के बारे में बात मत करिए, जो सुनने वाला है उसकी चॉइस उसकी पसंद के अकॉर्डिंग भी बात करिए, तो वो आपको ज्यादा अच्छे से सुनेगा, ओके? ये हमारा वर्बल कॉम्पोनेंट होता है। दूसरा होता है नॉन वर्बल बॉडी लैंग्वेज, जिसमें हमने आई कॉन्टैक्ट की बात की थी। जब हम किसी से बात करते हैं तो हमारा आई कॉन्टैक्ट होना चाहिए हमेशा,
उससे द पर्सन विल लिसन टू यू. अब अगर लेट्स से मैं ऐसे बात करूं, मैं ऐसे बात करूं, तो आपको इंटरेस्ट नहीं आएगा ना मुझे देखने या सुनने में. सो सेम इज फॉर द अदर पर्सन. ओके, अपार्ट फ्रॉम इट, अगर आपने कभी ऑब्जर्व किया, आई यूज माई हैंड्स अ लॉट. इसे हम जेस्टर्स कहते हैं, राइट? सो व्हेन यू आर टॉकिंग यू हैव टू एक्सप्रेस. तो कोई वर्ड है, कुछ आप एक्सप्रेस करना चाहते हो, तो द जेस्टर्स आर इम्पोर्टेंट. सो आप वो जेस्टर्स दीजिए. ऑलराइट, सो यू कैन गिव दोज जेस्टर्स. आप अपने बॉडी को ऐसे कर सकते हैं कि अगर आप खड़े होके बात कर रहे हैं बहुत सारे लोगों से, तो एक ही जगह नहीं खड़े होंगे, थोड़ा सा मूवमेंट कीजिए. तो ये जेस्टर